दोस्तों कुछ दिन से सोच रहा था कि हमारे बजीज के लिए हम दाना लेकर आए, क्योंकि ख़त्म होने वाला था। तो हमने फाइनली दाना लेकर आ गए। और हमने दाना तो लेकर नहीं आए, हम दूसरे से मंगवाएं। और हम अगर जाते तो हमारे पिंजरे के लिए और एक बजीज लेकर आते हैं, मेल बजीज फीमेल बजीज। और ये हमारे फीमेल बजीज मटकी के अंदर ज़्यादातर रहती है। और इसके लिए हम दाना वगैरह लेकर आ चुके हैं। और ये 1 किलो का दाना है। और हम इसको फटाफट से हम खोलते हैं और हमारा जो बॉक्स है इसके अंदर हम भरेंगे। तो ये देखिए हमने पूरी भर देंगे। तो भरने के बाद ये पूरी फुल हो गया। ये देखिए इतना हुआ। और हमारे जो मेल बजीज फीमेल बजीज है ये दाना खाने के लिए नीचे आता है। और हमारे फीमेल बजीज आपको पता ही कि ये मटकी के अंदर ज़्यादातर रहती है। और पता नहीं मटकी के अंदर क्या करती है, इसने अभी तक अंडा तो दिया नहीं। ये बिल्कुल मतलब दाना खाने के लिए नीचे आता है, फिर से ये मटकी के अंदर चला जाता है। पता नहीं ये कब अंडा वगैरह देगा।